बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। ज़ुकाम का इलाज। अगर ज़ुकाम सर्दी का हो तो मौसमी का रस पीते रहने से ज़ुकाम से बचा जा सकता है। अगर ज़ुकाम सर्दी का हो तो आम और अंगूर रोज़ाना खाते रहने से ज़ुकाम से महफूज रहा जा सकता है। अगर ज़ुकाम सर्दी का हो तो पान में लौंग डालकर खाने से जुकाम ठीक हो जाता है। अगर जुकाम सर्दी का हो तो अजवाइन की सिगरेट बनाकर पीने से फायदा होता है। अगर जुकाम सर्दी का हो तो कच्चा प्याज खाना जुकाम में फायदा देता है। अगर जुकाम सर्दी का हो तो प्याज का रस सूंघने से नाक से बहने वाला पानी बंद हो जाता है। 30 ग्राम शहद, अदरक का रस 2 चम्मच पानी में डालकर पीने से जुकाम ठीक हो जाता है। पुदीने की चाय में थोड़ा सा नमक मिलाकर पीने से जुकाम ठीक हो जाता है। जुकाम को ठीक करने के लिए सबसे अच्छा तरीका विटामिन सी का ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल है। अंजीर 5 अदद पानी में उबालकर सुबह शाम पीने से जुकाम बंद हो जाता है। चने भूनकर गरम गरम रुमाल में बांधकर सूंघने से जुकाम ठीक हो जाता है। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। अगर आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच सके।